मोटर भी सही चल रहा है, लेकिन अंदर से पल्सेटर नहीं घूम रहा है। इसमें क्या दिक्कत हो सकता है, देखिए पल्सेटर नहीं घूम रहा है। आइए देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। पहले कुछ इस प्रकार दोस्तों इसमें एक ग्रिप बना रहता है, वो कट गया है। मैंने नया पल्सेटर लेके आया है। देखिए ऐसे ही ग्रिप बना रहता है, चारों कंघी जैसे वो जाकर बैठ जाता है।